आप भी रेलवे यात्रा करते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ा अपडेट। तत्काल टिकट के बदलेंगे नियम। 1 जुलाई 2025 की तारीख से सिर्फ आधार वेरीफाइड यूजर्स ही कर सकेंगे बुक टिकट। 15 जुलाई 2025 से आधार आधारित ओटीपी वेरिफिकेशन भी अनिवार्य होगा। पहले 30 मिनट अधिकृत एजेंट नहीं कर सकेंगे टिकट को बुक। सभी रेलवे जोन्स को यात्रियों की सुविधा सुनिश्चित करने के निर्देश भी दिए गए हैं और ऐसा भारतीय रेलवे ने यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए किया है। आप इसके बारे में क्या समझते हैं बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। जय हिंद, जय भारत।